अस्सलाम अलैकुम। बलगम वाली खांसी का ये शरबत घर में बनाएं और महंगी महंगी दवाइयों से जान छुड़ाएं। अगर आप इस तरह लहसुन का टॉनिक बनाकर पी लेंगे तो छाती पर जिमी सारी बलगम, गिले में दर्द और सूखी खांसी 1 मिनट में ठीक हो जाएगी। सबसे पहले आपको लेना है 6-7 लहसुन और लहसुन के ऊपर 2-3 चम्मच सौंफ ऐड करने हैं और फिर उसके ऊपर गुड़ डाल देना है। फिर इसको 5 से 7 मिनट बॉईल करना है। फिर इसमें तेज पत्ता डालना है। फिर इसमें 2 इलायची डालनी है और लौंग के 2 से 3 टुकड़े डालने हैं। 3-4 मिनट और बॉईल करके इसको छान के निकाल के किसी बर्तन में महफूज कर ले। रोजाना सुबह शाम 2-2 चम्मच पीना है। इंशाअल्लाह आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दुआओं में याद रखें।